नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे इस वीडियो में। आज हम जानेंगे छठ महापर्व की एक सच्ची कहानी के बारे में। तो प्रिय श्रोताओ, बिना देरी किए हुए इस कथा का रसपान करते हैं। कार्तिक शुक्ल तिथि के दिन मनाया जाने वाला छठ पर्व आस्था का एक बड़ा पर्व है। दीपावली के ठीक 6 दिनों बाद छठ पूजा की शुरुआत होती है। छठ पूजा की शुरुआत कैसे हुई, इसके जवाब में हमें बहुत सारी पौराणिक कथाएं मिलती हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार त्रेता युग में माता सीता और द्वापर युग में द्रौपदी जी ने छठ पूजा व्रत रखकर स्वयं काल में पूजा किया था। अर्थात द्रौपदी, क्योंकि उनकी कोई संतान नहीं थी, उन्होंने महर्षि कश्यप को अपने दुख के बारे में बताया। महर्षि कश्यप ने उन्हें पुत्र योग कराने की सलाह दी। यज्ञ के दौरान आहुति के लिए बनाई गई खीर रानी मालिनी को खाने को दी गई। खीर खाने से रानी गर्भवती हुई और उन्होंने एक पुत्र को जन्म दिया, लेकिन दुर्भाग्य से बच्चा मृत पैदा हुआ। राजा प्रियव्रत पुत्र के शव को लेकर शमशान घाट गए और दुख में डूबकर अब अपने प्राण त्यागने ही वाले थे कि तभी ब्रह्मा जी की मानस पुत्री देवी षष्ठी प्रकट हुई। देवी ने राजा से कहा, मैं सृष्टि की मूल प्रकृति के छठे अंश से उत्पन्न हूँ, इसलिए मेरा नाम षष्ठी है। तुम मेरी पूजा करो और लोगों में इसका प्रचार प्रसार करो। तब देवी षष्ठी के कहने पर राजा प्रियव्रत ने कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को विधि विधान से उनका व्रत किया। देवी की कृपा से उन्हें जल्द ही एक स्वस्थ पुत्र की प्राप्ति हुई। राजा ने पुत्र पुनः प्राप्त करने के बाद नगर वासियों को षष्ठी देवी का प्रताप बताया। तभी से षष्ठी देवी की आराधना, उनके व्रत की शुरुआत हुई। रामायण की कहानी के अनुसार जब रावण के वध करके राम जी, देवी सीता और लक्ष्मण जी के साथ अयोध्या वापस लौटे थे, तब माता सीता ने कार्तिक शुक्ल षष्ठी तिथि को व्रत रखकर कुल की सुख शांति के लिए षष्ठी देवी और सूर्य देव की आराधना की थी। इसके अलावा द्वापर युग में द्रौपदी ने भी अपने पतियों की रक्षा और खोया हुआ राजपाट वापस पाने के लिए षष्ठी का व्रत रखा था। छठ महापर्व में भगवान भास्कर को अर्घ्य देने की परंपरा है और बिहार के सूर्य मंदिर से ही भगवान भास्कर को अर्घ्य देने की परंपरा प्रारंभ हुई थी। मान्यता है कि नालंदा जिले के बिहार शरीफ स्थित ऐतिहासिक सूर्य मंदिर से ही भगवान भास्कर को अर्घ्य देने की परंपरा शुरू हुई थी और यह मंदिर द्वापर कालीन युग का माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री कृष्ण के पुत्र राजा शाम को कुछ रोग हो गया था, जिसके बाद उन्होंने मंदिर के पास स्थित सरोवर में स्नान ध्यान कर सूर्योदय की उपासना की थी, जिसके बाद राजा श्याम को कुछ रोग से मुक्ति मिली थी। भगवान सूर्यदेव का यह मंदिर नालंदा जिले के बिहार शरीफ से 10 किलोमीटर की दूरी पर बड़का गांव में स्थित है। ऐसा विश्वास है कि द्वापर काल में जब भगवान कृष्ण यहाँ पांडवों के साथ राजगीर आए हुए थे, तो उन्होंने बड़का गांव पहुंचकर भगवान भास्कर की आराधना की थी। बड़का गांव के छठ व्रत के प्रारंभ होने के विषय में कई कथाएं प्रचलित है, जिनमें से एक के अनुसार महर्षि दुर्वासा भगवान कृष्ण से मिलने के लिए द्वारिका गए हुए थे। उस समय भगवान माता रुक्मणी के साथ विहार कर रहे थे। महर्षि दुर्वासा को देखकर राजा शाम को किसी बात पर हंसी आ गई, जिसके बाद उन्होंने राजा साहब को कुष्ठ रोग होने का श्राप दे दिया। राजा शाम के कुष्ठ रोग से ग्रसित होने के बाद भगवान वासुदेव ने शाम को रोग से निवारण के लिए सूर्य देव की उपासना और सूर्य राशि की खोज करने की सलाह दी थी। भगवान कृष्ण की सलाह पर जब राजा श्याम सूर्य राशि की खोज में भटकते भटकते राजगीर तक आ पहुँचे, इस दौरान उन्हें जोर की प्यास लगी, जिसके बाद उन्होंने अपने सेवक को कहीं से पानी खोज कर लाने का आदेश दिया। जंगल होने के कारण सेवक को दूर दूर तक पानी नहीं मिला। बहुत खोजने के बाद सेवक को एक गड्ढे में थोड़ा सा जल मिला, लेकिन वो बहुत गंदा था और जब सेवक ने वह पानी लाकर राजा श्याम को दिया, तो राजा ने उस पानी से हाथ पैर को धोकर उस जल का सेवन किया और जल का सेवन करते ही राजा साहब का कुष्ठ रोग ठीक होने लगा। तब राजा ने 49 दिनों तक राजगीर में रहकर सूर्य उपासना और अर्घ्य दान किया। तब जाकर राजा श्याम को महर्षि दुर्वासा के श्राप से मुक्ति मिली। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार एक बूढ़ी माई अपने बेटे और बहू और पोते के साथ रहा करती थी।
बूढ़ी माई के घर में किसी भी बात की, किसी भी सुख की कोई कमी नहीं थी। बूढ़ी माई छठ मैया की परम भक्त थी और हर साल कार्तिक शुक्ल षष्ठी को छठ का व्रत बड़ी ही श्रद्धा और भक्ति भाव के साथ रखा करती थी। किंतु बूढ़ी माई को जो बहू थी वह बहुत आधुनिक सोच वाली स्त्री थी। उसका पूजा पाठ में कोई विश्वास नहीं था, ना ही उसका पूजा पाठ में मन लगता था। एक बार जब कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी आई तो बूढ़ी माई तो बहुत प्रसन्न थी, क्योंकि उस दिन से छठ का 4 दिवसीय पावन त्यौहार तो शुरू हो रहा था। बूढ़ी माई अपने घर की साफ सफाई में लग गई। उसने अपने बेटे को पूजा के लिए आम की लकड़ी और पूजन सामग्री लाने के लिए बाजार में भेज दिया। अब बूढ़ी माई ने अपने बेटे की सलामती और उसकी खुशियों के लिए छठ का व्रत किया। बूढ़ी माई ने अपने बहू से कहा कि वह भी उसके पोते के लिए छठ का व्रत रखे, लेकिन बहू तो नए विचारों वाली थी। उसे इन सब बातों पर विश्वास ही नहीं था। वह अपनी सास से कहने लगी कि माँ जी, यह सारी बातें तो बिल्कुल बेकार है, मुझे इन सब में कोई विश्वास नहीं, ऐसा करने से क्या होगा। तब बूढ़ी माई ने अपनी बहू को छठ माई की महिमा बताते हुए एक पौराणिक कथा सुनाई। बूढ़ी माई बोली, बेटा, बहुत समय पहले की बात है। एक बार एक बूढ़ी अम्मा अपने बेटे, बहू तथा पोते के साथ रहती थी। बूढ़ी अम्मा के घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। वह छठ माता की परम भक्त थी तथा हर साल छठ का व्रत बड़ी श्रद्धा और भक्ति भाव के साथ किया करती थी। बूढ़ी अम्मा की बहू आधुनिक सोच वाली, निराना, उसका पूजा पाठ में कोई विश्वास नहीं था। जब कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी आई तो बूढ़ी माँ बहुत खुश थी, क्योंकि आज से छठ का 4 दिवसीय पावन त्यौहार शुरू हो रहा था और अम्मा घर की साफ सफाई में लग गई। उसने अपने बेटे को आम की लकड़ी तथा पूजा की सभी सामग्री लाने के लिए बाजार भेज दिया। अम्मा ने अपने बेटे की सलामती के लिए छठ का व्रत किया। बूढ़ी अम्मा ने अपनी बहू से भी छठ माता का व्रत करने को कहा। तब बहू कहने लगी, यह सब बेकार की बातें हैं, मुझे इन सब में कोई विश्वास नहीं, इससे क्या होगा। तब बूढ़ी अम्मा अपनी बहू को छठ माता की महिमा बताते हुए एक पौराणिक कथा सुनाती है। अम्मा बोली, बेटा, बहुत समय पहले की बात है। प्रियव्रत नाम के एक प्रसिद्ध राजा थे। उनके पिता का नाम था स्वयंभू मनु। प्रियव्रत बहुत सदाचारी और धार्मिक प्रवृत्ति क्वीन मनुष्य थे। बिहार के कई वर्षों के बाद भी जब उन्हें कोई संतान नहीं हुआ, तब ऋषि कश्यप ने उन्हें पुत्रेष्टि यज्ञ कराने की सलाह दी। राजा प्रियव्रत ने पूरे विधि विधान के साथ पुत्रेष्टि यज्ञ का अनुष्ठान। पुत्रेष्टि यज्ञ के प्रभाव से प्रियव्रत की पत्नी ने स्वर्ण के समान सुंदर एक पुत्र को जन्म दिया, परंतु वह पुत्र मरा हुआ पैदा हुआ था। राजा प्रियव्रत उस मृत बालक को लेकर शमशान में गए और उसे एकांत भूमि में पुत्र को छाती से चिपकाकर बिलख बिलख कर रोने लगे। इतने में वहाँ पर एक दिव्य विमान दिखाई दिया। शुद्ध स्फटिक मणि के समान चमकने वाला वह विमान अमूल्य रत्नों से बना था। उस विमान पर बैठी हुई मन को मोह लेने वाली एक परम सुंदरी देवी को राजा प्रियव्रत ने देखा। उस देवी को देखकर राजा ने बालक को भूमि पर रख दिया और बड़े आदर के साथ देवी की स्तुति की। वह देवी संकट भगवान की प्रिय पत्नी षष्ठी देवी थी। उनका शांत विग्रह ग्रीष्मकालीन सूर्य के समान चमचमा रहा था। उन्हें प्रसन्न देखकर राजा ने पूछा, हे देवी, तुम कौन हो। राजा प्रियव्रत की बात सुनकर देवी ने उनसे कहा, राजन, भगवती मूल प्रकृति के छठे अंश से प्रकट हुए मैं देवी षष्ठी हूँ और इस संसार में छठ आपके नाम से प्रसिद्ध हूँ। इस प्रकार कहकर छठ माता ने उस बालक को उठा लिया और अपने प्रभाव से उसे पुनः जीवित कर दिया। जब राजा ने देखा तो वह स्वर्ण के समान सुंदर प्रभाव वाला बालक हंस रहा था। अभी राजा प्रियव्रत उस बालक की ओर देख ही रहे थे कि छठ माता उस बालक को लेकर आकाश में जाने लगी। यह देखकर राजा के कंठ होठ और तालु सूख गए। उन्होंने माता की स्तुति की। तब प्रसन्न हुए माता ने कहा, तुम सर्वत्र प्रकृति यानी सूर्य उदय हुआ था, जल तथा वायु की पूजा कराओ और स्वयं भी करो।
प्रकृति की आराधना से तुम और समस्त संसार वर्ष भर सुखी, स्वस्थ और निरोगी रहोगे और दीर्घायु आखिर होंगे। तब राजा प्रियव्रत ने सूर्य, उषा, जलवायु तथा छठ माता का व्रत किया और पूजा की, जिससे प्रसन्न होकर छठ माता ने राजा को उनका पुत्र दे दिया। तब से कार्तिक शुक्ल पक्ष की षष्ठी के अवसर पर सूर्य, उषा, प्रकृति, जलवायु तथा छठी मैया की पूजा की जाने लगी। तब बूढ़ी अम्मा ने बहू से कहा, बेटी, छठ माता की महिमा तो ऐसी है कि स्वयं भगवान श्री राम तथा सीता माता ने भी छठ का व्रत करके भगवान सूर्य देव का आशीर्वाद प्राप्त किया था। महाभारत काल में दानवीर कर्ण और पांडव भी छठ का व्रत किया करते थे। यह सब सुनकर वह आधुनिक युग वाली बहू बोली, यह सब मन गढ़ंत कहानियाँ की हैं, मैं इन पर विश्वास नहीं करती। यह सुनकर बूढ़ी अम्मा छठ माता से क्षमा मांगने लगी और बहू को फिर से समझाने की कोशिश करती है कि बेटे, हजारों सालों से चली आ रही इस परंपरा का मजाक मत उड़ाओ तथा तुम भी मेरे पोते की दीर्घायु के लिए छठ माता का पूजन करो। बूढ़ी अम्मा की बातों को सुना अनसुना करके बहू वहाँ से चली गई। बूढ़ी अम्मा ने बड़ी श्रद्धा के साथ नहाए खाए का दिन किया और उधर बहू ने पूरा दिन घर के बाहर मौज मस्ती में बिता दिया। अगले दिन छठ के पर्व का दूसरा दिन यानी कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी आई, जिसे खारना या लोहंडा के नाम से जाना जाता है। संध्या काल में जब हम अपने बहू को खीर रोटी का प्रसाद दिया तो फिर से बहू ने कहा, माँ, इतना कठिन निर्जला व्रत क्यों कर रही हो? अपने शरीर को कष्ट क्यों दे रही हो? इसका तुम्हें क्या फायदा होगा? यह सुनकर बूढ़ी अम्मा ने बहू को फिर से छठ माता की महिमा समझाने की कोशिश की, परंतु बहू ने उन सभी बातों को अनसुना कर दिया और अपने कमरे में जाकर सो गई। वैसे तो बूढ़ी माँ कई साल से अपनी बहू को छठ माता की महिमा बताने की कोशिश कर रही थी और हर साल उनकी बहू इसी प्रकार सुना अनसुना कर देती थी, परंतु इस बार न जाने क्यों अब माँ का दिल बहुत घबरा रहा था और वह बार बार छठ माता से प्रार्थना कर रही थी, माँ, यह बच्ची नादान है, इसे एक सेट करना। यह आपकी महिमा को नहीं जानती माँ, इसे क्षमा करना। अगले दिन कार्तिक मास की शक्ति छीन जब लोग पूजा की तैयारी में जुटे थे, परंतु बहू अपने कमरे में सो रही थी। वह बहुत देर से उठी और उठकर बहू ने पास पड़े हुए अपने बेटे को उठाना चाहा, तब बेटे ने जवाब नहीं दिया। यह देखकर बहू घबरा गई और भागी भागी अपने पति और सास के पास गई और उनसे यह सब बताया। बहुत ही बात सुनकर बूढ़ी अम्मा और उनका बेटा दौड़े दौड़े कमरे में आ गए और उन्होंने बच्चे को जगाने की कोशिश की, परंतु वह नहीं जागा। फिर वह तीनों बच्चे को लेकर अस्पताल गए। डॉक्टर ने बच्चे की जांच की और देखा कि बच्चे की सांसें रुक गई है। डॉक्टर यह देखकर हैरान हो गए कि इतना छोटा बालक जो बिल्कुल स्वस्थ था, ऐसे कैसे मर सकता है। परंतु विधि का विधान और प्रकृति का नियम कहकर डॉक्टर ने अपने हाथ खड़े कर दिए। तब बच्चे के माँ बाप तथा दादी रोते बिलखते बच्चे को लेकर अस्पताल से बाहर आ गए। बूढ़ी अम्मा का दिल तो पहले से ही घबरा रहा था। पोते के साथ चले जाने पर अम्मा की जुबान पर केवल यही शब्द थे कि छठ माता क्षमा कर दे, मेरे पोते के शरीर में सांस भर दे। तुम तो पुत्र देने वाली हो, उनका पालन पोषण करने वाली हो, तुम समय से पहले उनके प्राण कैसे ले सकती हो? यदि हमसे कोई भूल हुई है तो हमें क्षमा कर दो माँ। इसी समय कहीं से एक अनजान औरत वहाँ आ गई और अम्मा की बहू से कहने लगी कि छठी मैया किसी के भी असमय प्राण नहीं लेते। तुमने अवश्य ही कोई ऐसी भूल की है जिससे माता बहुत नाराज हो गई है। छठ माता का पावन पर्व है। पूरी श्रद्धा से छठ माता को याद करो और विधि विधान से माता का व्रत करने का संकल्प करो। तुम्हारा पुत्र अवश्य ही जी उठेगा। शोक में डूबी हुई माँ के लिए यह शब्द उम्मीद की किरण लेकर आए और न जाने कहाँ से एकदम बहू के अंदर श्रद्धा का संचार भर गया। बहू ने आंखें बंद करके छठ माता को याद किया और विधि पूर्वक पीठ का व्रत करके संकल्प लिया। जैसे ही बहू अपनी आंखें खोली तो उसने देखा उसका बच्चा आंखें खोलकर हंस रहा है।
यह करिश्मा देखकर सब परिवार वाले और डॉक्टर आश्चर्यचकित हो गए। बच्चे को जीवित देखकर जैसे ही बहू ने उस अनजान औरत को धन्यवाद करने के लिए सिर घुमाया तो देखा कि वहाँ कोई नहीं है। वह समझ गए कि वह साक्षात छठ माता ही थी, जो उसे स्वयं इस व्रत की महिमा का ज्ञान कराने के लिए आई थी। उसके बाद वह ने बूढ़ी अम्मा के साथ मिलकर पूरी श्रद्धा से पूजा की तैयारी की और शाम को घाट पर जाकर सूर्य देव को अर्घ्य दिया और अगले दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ्य दिया। तो हे छठ माता, जैसे अपने अनजान औरत के रूप में आकर बूढ़ी अम्मा के पोते की रक्षा की, उसी प्रकार हम सबके परिवार की भी रक्षा करना। हम सब पर अपना आशीर्वाद बनाए रखना। जय छठ मैया। ओ छठ माई के बरतवा सखिया जी बड़ा महान, सूरज देव के अर्घिया अर्पित करी हम संग में, सेवा करी हम पूरी निष्ठा के, सुख समृद्धि से भरेंगी माई सारा जहान। नदी किनारे खड़ा पहले हम, सूरज उगे से पहले हम, अर्घ्य देवता के चढ़ाई हम, छठ माई से मांगी हम वरदान। हम देहले सूरज देवता के, बांधे हैं आस विश्वास छठ माई पे, सुख शांति समृद्धि के बरसे प्रयास, छठी माई कृपा करी हमारी संतान। अर्घ्य हम देहले सूरज देवता के, बांधे है आस विश्वास छठ माई पे, सुख शांति समृद्धि के बरसे प्रयास, छठी माई कृपा करी हमारी संतान। भगवान की जय हो, छठी माई की जय हो, अर्घ्य हमार स्वीकार हो, सुख शांति समृद्धि के आशीष रहे हर ओर। उगना सूरज देव अर्घ हम देवो ना, छठी मैया के महिमा बड़ी भारी हो, अर्घ हम देवो ना। छठी मैया तो हर महिमा न्यारी हो, 4 दिन के व्रत पे बलिहारी हो, कांच के बासन में भरल गंगा जलवा, निसग्न टहर के देखल पियरी चुनरवा। सूरज के किरणवा दौड़ल अइले हो, संसार में चारों ओर उजियाले हो, ओ सूर्य देवता हमरो कष्ट हरो ना, सुख संपत्ति के हमरे द्वार भर दो ना, तोहरे बिना जिंदगी अधूरा लागे हो, स्नेह के रोशनी से सब भरती हो ना। सूरज के अर्घ देनी हम हो, छठ मैया के अंचरा में बना पैनी हम हो, सौगा ठेकुआ कच्चा दूध भर ले बाटी, छठी मैया से हम मांगत निछावर जिंदगी, संधा बिहाने जे अर्घ दे हली हो, मैया के चरणवा में सुख पैली हो।
मन में भरल गंगा जलवा, निसदन तहर के देखल पियरी चुनरवा। सूरज के किरणवा दौड़ल अइले हो, संसार में चारों ओर उजियाले हो। ओ सूर्य देवता हमरो कष्ट हरो ना, सुख संपत्ति के हमरे द्वार भर दो ना। तोहरे बिना जिंदगी अधूरा लागे हो, स्नेह के रोशनी से सब भर दी हो ना। ओ सूर्य देवता हमरो कष्ट हरो ना, सुख संपत्ति के हमरे द्वार भर दो ना। तोहरे बिना जिंदगी अधूरा लागे हो, स्नेह के रोशनी से सब भर दी हो ना। तुबे सूरज के अर्घ देनी हम हो, छठ मैया के अजरा में पनाह पैनी हम हो। सौगठे कुआ कच्चा दूध भरले बाटी, छठी मैया से हम मांगत निछावर जिंदगी। संध्या बिहाने जे अर्घ दे हली हो, मैया के चरणवा में सुख परदी हो ना। सूरजवा के उगते ही अर्घ दी ही हो, भाई बहिन सब मिलके पूजा करबो हो। नदी किनारे सगरी परिवार जुटल हो, छठ मैया के आरती में सब रमा गइल हो। गुड़ गेहूं से बने प्रसाद, काच ही बास के बहगिया पहगी लचकत जाए। ओ छठी मैया बहगी लचकत जाए। कटोरिया में पानी लोटवा में अंगूर, ओ छठी मैया दौरा सजल है भरपूर। बहंगी लचकत जाए, बहंगी लचकत जाए। ओ छठी मैया बहंगी लचकत जाए। सजल अर्घ थौरा में फल फूल, ओ छठी मैया किरनिया बहे सुतूल। बहंगी लचकत जाए, बहंगी लचकत जाए। ओ छठी मैया बहंगी लचकत जाए। चौथी के दिन नहाए खाए, पांचवें दिन उपवास। छठी के दिन जल में अर, सातवें दिन परब के खासो। छठी मैया बहंगी लचकत जाए। ओ छठी मैया बहंगी लचकत जाए। उग हो सूरज देव भइल अर्घ के बेर। ओ छठी मैया दियावा बाती उठाई केर। बहंगी लचकत जाए, बहंगी लचकत जाए। ओ छठी मैया बहंगी लचकत जाए। उग हो सूरज देव भइल अर्घ के बेर। अर्घ के बेर है सूरज देवता। उग हो सूरज देव भइल अर्घ के बेर। अर्घ के बेर है सूरज देवता। जल में खड़ा भइल चढ़ल सूरज देव। अर्घ लेत बानी है सूरज देवता। छठी मैया तोहरे आंगनवा हमरा जन्मवा संवारेगा। तोहरे दुआर पे धूप छावा हमरा
जन्म के पाप कट जाई, तो हर दुआर पे अर्घ चढ़ाई। छठी मैया के आशीष से हमरा कष्ट सब कटाई। छठी मैया तो हरे आंगनवा हमरा जन्मवा सवारे दा, तो हरे दुआर पे धूप छावा हमरा जियलवा सवारे दा। केलवा के पात पर उगहो सूरज देव, केलवा के पात पर उगहो सूरज देव। अर्घ के बेरवा मोर मनवा जुड़ावे छठी मैया, घरी घरी मोर मनवा उचाट हो। छठी मैया हमरे कष्ट कटावे। उग हो सूरज देव महिमा तोहार बभारी, सकरी जग जननी मैया करी अर्घ्य हम तुहारी। तोहरे कृपा से हो सगरो संसार चलता, तोहरे रोशनी से हमार जिंदगी में उजाला भरता। नदिया के किनारे हो घाट सजल बा सुहाना, चारों ओर गूंजता छठी मैया के गाना। सूपा में फल फूल सजल तेरी पर दिया जलता, भक्ति में लीन फैली मैया जब संझा के बेर अइला। ही पास के बगिया महंगी लचकत जाए, नदिया के जल में अर्घ्य चढ़ावे जाए। पेट में बच्चा नावा हो आस पुरावे मैया, हर दुख दर्द के छाव हटा सुखमय जिंदगी बनावे। छठी मैया के वरदान घर घर में पाया शीस, जन्म जन्म के बंधन तोड़े हर जनी करे विश्वास। सांझ के अर्घ्य जब चढ़े सवेरे के उगते सूरजवा, मन के हर मुराद पूरा करा हे मैया तू राज करवा। पाँच दिन के बरतिया महिमा बा अनमोल, पानी बिना के उपवास बढ़ावतास के बोल। कौनो दुख नाही सतावे, कौनो बाधा नाही आवे, माई के आशीष पावे के बाटे छठी मैया सबके भव से तरवे। चारों ओर जब सजे घाट दीप जलावे लोग, फूल माला से सजे थाल सबके चेहरा पर हो खुशी के योग। सुपवा में नारियल सजल केला सिंगारा गन्ना, छठी मैया के सेवा में लोगन के मनवा लागल बा धन्ना। छठ के परब पावन बा नदिया किनारे जमल मेला, भजन कीर्तन गावे लोग मन से भक्ति के बात कहला। छठी मैया के कृपा सब कर बिछल राह सजावे, सूरज देव के रोशनी जब उगता सूरज भगवान, चारों ओर उजाला हो जाला। भक्त के मनवा हर्षित बा सकरी कष्ट मिटा देला। छठी मैया से प्रार्थना सगर सुख दे हूँ अपार, सूरज देवता तोहर रोशनी सकरो जगत करे सुधार। ई गीत में छठी मैया आ सूरज देवता के महिमा के बखान कैल गइल बा। ई गीत जब गावल जाला त सबके मन में श्रद्धा आ भक्ति के भाव। सूरज देवता अर्घ देले आई।
देवता के अर्घ देने आई। छठी मैया की गगन लगवले आई। साँझे के आरत आहुरे दिया बारी के सूरज देवता के अर्घ देने आई। गंगा जी के किनारे बसी सुहाई छठी मैया के कोरा में छाई रे माई मिया में चढ़ के रे अर्घ देने आई। सूरज देवता के अर्घ देने आई। अर्घ के बेरा आए हो माई छठी मैया के हम भजन गाई। आशीष दी अंगना छाई हमरा घर में होवे सुखाई। जय छठी मैया की आरती छठी मैया जय हो। सूरज देवता की जय हो। अर्घ्यों लेके आई हम छठी मैया की जय हो। सुख समृद्धि सबके अंगना में रखल हो कृपा अंधरवा में। छठी मैया की आरती गाई मनवा में खुशी छाई हो। दिनकर देव के पूजा करे हमने हो जताई हो। अर्घ दे गए छठी मैया सभी के संकट हराई हो। छठी मई के कन्हैया रे ध्यान धरे ले सब सगुनिया रे। तू भी छठी मई रे कन्हरिया में उजियारा हो रे सुखवा में। मन करे हमनी हो रे छठी मैया के गीत गावा रे। सूरज देवता के पूजा करा घर आंगना खुशियाली लावा रे। अर्घ दी छठी मैया के सुख समृद्धि लेके आई रे। धरती अंबर झुके हो मैं सबके संकट दूर भगाई रे। ध्यान छठी मैया के लागल सूरज देवता के पूजा भइले। अर्घ दे के हम पावन भइल छठी मैया के ध्यान हम लागल। ऊपर से बरसे किरण वारे धरा पे हरियाली छावन वारे। सूरज देवता के किरण जगावे छठी मैया के आशीर्वाद पावे रे। सांझ के अर्घ चढ़ाइले हम सूरज देवता के गोद चढ़ाइले हम। सपने में छठी मई आईली रे सुख शांति के बरखा करेले रे। सांझ के अर्घ चढ़ाइले हम सूरज देवता के गोद चढ़ा। सूरज देवता की अर्घ देने आई। छठी मैया के ध्यान लगावने आई। सांझे के अर्घ और दिया बारी। सूरज देवता की अर्घ देने आई। गंगा जी के किनारे बस सुहाई। छठी मैया के कोरा में छाई रे माई। नैया में चढ़ के रे अर्घ देने आई। सूरज देवता की अर्घ देने आई। अर्घ के बेरा आई हो माई। छठी मैया के हम भजन गाई। आशीष दी मुँह अंगना छाई। हमरा घर में होवे सुखाई। जय छठी मैया की आरती
छठी मैया की जय हो, सूरज देवता की जय हो। अर्घ्य लेके आई हम, छठी मैया की जय हो। सुख समृद्धि सबके अंगना में, रखल हो कृपा अंधरवा में। छठी मैया की आरती गाई, मनवा में खुशी छाई हो। दिन कर देव की पूजा करे, हमनी हो राजताई हो। अर्घ देव छठी मैया, सभी के संकट हराई हो। छठी मैया के कन्हैया रे, ध्यान धरिल सब सगुनिया रे। डूबी छठी मई रे अन्हरिया में, उजियारा होवे सुखवा में। मन करे हमनी हो रे, छठी मैया के गीत गवावा रे। सूरज देव के पूजा करा, घर अंगना खुशियाँ लिलावा रे। अर्घ दी छठी मैया, सुख समृद्धि लेके आई रे। धरती अंबर झुके हो माई, सबके संकट दूर भगाई रे। ध्यान छठी मैया के लागल, सूरज देवता के पूजा भई। अर्घ दे के हम पावन भई, छठी मैया के ध्यान हम लागल। ऊपर से बरसे किरण वारे, धरा पे हरियाली छावन वारे। सूरज देवता के किरण जगावे, छठी मैया के आशीर्वाद पावे रे। सांझे के अर्घ चढ़ाई ले हम, सूरज देवता के गो चढ़ाई ले हम। सपने में छठी मैया आईली रे, सुख शांति के बरखा कर ली रे। छठी महिमा पार रे, हर घर में गूंजे जयकार रे। सूर्य देव के पूजा करेला, सुख समृद्धि के दरबार रे। मांगे ना खारे से वरदान, छठी मैया सुनो हमार पुकार रे। नैया के खेवन हार रे, हमके दे दी आपन प्यार रे। अर्घ के बेला में दियवा जरावे, मन से छठी मैया के बुलावे रे। सूर्य देवता के निहोरा करे, सबके मन के दुख दर्द हरावे रे। सूरज देव के अर्घ चढ़ावे, सुख समृद्धि के भेंट चढ़ावे। छठी मैया के ध्यान लगावे, सबके जीवन में ज्योत जगावे। उगता सूरज के अर्घ देवे, धन धन्य से घर भर देवे। छठी मैया के अर्चन कैले, धरती आकाश सब खुशहाल भइले। अर्घ के उगना सूरज देव, अर्घ हम देबो ना। छठी मैया के महिमा बड़ी भारी हो, अर्घ हम देबो ना। छठी मैया तो हर महिमा न्यारी हो, 4 दिन के व्रत पे बलिहारी हो। कांच के बासन में भरल गंगा जलवा, निसग्न टहर के देखल पियरी चुनरवा। सूरज के किरणवा दौड़ल अइले हो, संसार में चारों ओर उजियाले हो। ओ सूर्य देवता हमरो कष्ट हरो ना, सुख संपत्ति के हमरे द्वार भर दो ना। तोहरे बिना जिंदगी अधूरा लागे हो, स्नेह के रोशनी से सब भरती हो ना। डूबे सूरज के अर्घ देनी हम हो, छठ मैया के अंचरा में बना पैनी हम हो। सौगा ठेकुआ कच्चा दूध भरले बाटी, छठी मैया से हम मांगत निछावर जिंदगी। संधा बिहाने जे अर्घ दे हली हो, मैया के चरणवा में सुख पैली हो। कांच के बासन में भरल गंगा जलवा, निसग्न तहर के देखल पियरी चुनरवा।
सूरज के किरणवा दौड़ल अइले हो, संसार में चारों ओर उजियाले हो। ओ सूर्य देवता हमरो कष्ट हरो ना, सुख संपत्ति के हमरे द्वार भर दो ना। तोहरे बिना जिंदगी अधूरा लागे हो, स्नेह के रोशनी से सब भर दी हो ना। ओ सूर्य देवता हमरो कष्ट हरो ना, सुख संपत्ति के हमरे द्वार भर दो ना। तोहरे बिना जिंदगी अधूरा लागे हो, स्नेह के रोशनी से सब भर दी हो ना। तुबे सूरज के अर्घ देनी हम हो, छठ मैया के अजरा में पनाह पैनी हम हो। सौगठे कुआ कच्चा दूध भरले बाटी, छठी मैया से हम मांगत निछावर जिंदगी। संध्या बिहाने जे अर्घ दे हली हो, मैया के चरणवा में सुख परदी हो ना। सूरजवा के उगते ही अर्घ दी ही हो, भाई बहिन सब मिलके पूजा करबो हो। नदी किनारे सगरी परिवार जुटल हो, छठ मैया के आरती में सब रमा गइल हो। गुड़ गेहूं से बने प्रसाद, सूरज देवता अर्घ देने आई। सूरज देवता के अर्घ देने आई, छठी मैया के गगन गगवले आई। सूरज देवता के अर्घ देने आई। गंगा जी के किनारे बसी सुहाई छठी मैया के कोरा में, छाई रे माई मिया में चढ़ के रे अर्घ देने आई। सूरज देवता के अर्घ देने आई। छठी मैया जय हो, सूरज देवता की जय हो। अर्घ्यों लेके आई हम, छठी मैया की जय हो। सुख समृद्धि सबके अंगना में, रखल हो कृपा अंधरवा में। छठी मैया की आरती गाई, मनवा में खुशी छाई। अर्घ दे गए छठी मैया, सभी के संकट हराई हो। छठी मई के कन्हैया रे, ध्यान धरे ले सब सगुनिया रे। तू भी छठी मई रे कन्हरिया में, उजियारा हो रे सुखवा में। मन करे हमनी हो रे, छठी मैया के गीत गावा रे। सूरज देवता के पूजा करा, घर आंगना खुशियाली लावा रे। अर्घ दी छठी मैया के सुख समृद्धि लेके आई रे। धरती अंबर झुके हो, मैं सबके संकट दूर भगाई रे। ध्यान छठी मैया के लागल, सूरज देवता के पूजा भइले।
अर्घ देके हम पावन भइल, छठी मैया के ध्यान हम लागल। ऊपर से बरसे किरण वारे, धरा पे हरियाली छावन वारे। सूरज देवता के किरण जगावे, छठी मैया के आशीर्वाद पावे रे। सांझ के अर्घ चढ़ाइले हम, सूरज देवता के गोद चढ़ाइले हम। सपने में छठी मई आईली रे, सुख शांति के बरखा करेले रे। सांझ के अर्घ चढ़ाइले हम, सूरज देवता के गोद चढ़ा। जय छठी मैया, जय छठी मैया। पवन हो चली उठे गंगा मैया, सूरज मोरी है छठ मैया। जय छठी मैया, जय छठी मैया। सूरज देव के अर्घ चढ़ावले, घाट पे सज गई सुंदर रेखा। हाथ में नारियल अर्घ सजावले, जल में दीपक अर्पण कैले। सूरज देव के अर्घ चढ़ावले, कोसी के भरल करे फुलवारी। भरे भरे के कोसी मैया, धूप बत्ती के सुगंध प्यारा। सुन छठी मैया हमरी पुकारा। जय छठी मैया, जय छठी मैया। सुथरी नारी का सजल कलेवा, साड़ी में सुंदर नारी सज के। मांग भरल चेहरा चमके, छठ मैया के गीत गावे। भक्ति में लीन होके हर मन झूमे। चारों ओर छठ के महिमा बढ़ाई, पर्वत से लेकर गंगा किनारा। हर मन में भक्ति के प्यारा प्याला, हर घर में गूंजे छठी मैया। जय छठी मैया, जय छठी मैया। उगते सूरज के नमन हो, जब सूरज निकले आसमान में। जल उठेगी हर घाट किनारे, उगते सूरज के नमन हो। मांगे सब जन कल्याण हो, पिया के संग प्यारी का सपना। संग संग चलल प्यारी, जले गावे मन की दुख हारी। मांगे सुहागिन के सौभाग्य पारा। जय छठी मैया, जय छठी मैया। धरती आकाश से आशीष मिलेवा, आकाश से बूंद बूंद हरित होवे। धरती महके हर फसल हो धाने। ओ छठ मैया तो प्रसाद भेजवले। जय छठी मैया, जय छठी मैया। गंगा मैया के तरंग से बहे आशीर्वाद। गंगा मैया के धार निर्मल है सारा। बहे तरंग से बंधन तोड़े, सब दुख दर्द हर ले मैया। शक्ति के दियो हमको वरदान मैया छठी। तो वरदान दे, दुख पीड़ा सब दूर हो जाए। सुने अर्ज भक्तन के पुकारा। जय छठी मैया, जय छठी मैया। उगते सूरज के नमन हो, जब सूरज निकले आसमान में। जल उठेगी हर घाट किनारे। उगते सूरज के नमन हो। छठी मैया के स्वागत में
सच के सबर के